बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सर्दियाँ बहुत खूबसूरत मौसम है दिसंबर को हम इंजॉय करते हैं दिसंबर शायरी का मौसम है लेकिन याद रखिए कि हर मौसम अपने साथ अपनी आसानियाँ और अपनी सख्तियाँ लेकर आता है दिसंबर और जनवरी के मौसम में जब शदीद सर्दी पड़ रही हो तो जहाँ हम मौसम को इन्जॉय करते हैं एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हाथ और पाँव की उंगलियों में सोजिश का आ जाना और सोजिश की वजह से क्या होता है कि इसमें स्वेलिंग आती है स्वेलिंग की वजह से इसमें खारिश और फिर उसके बाद आप देखिए इसमें ज़ख़म बन जाते हैं चिलबलिन या सर्दियों में हाथ और पाँव की उंगलियों का सोजिश ज़्यादा हो जाना इसमें शदीद ख़ारिश होना और ज़ख़्म हो जाना सबसे पहले ये देख लीजिए कि सोजिश क्यों होती है जब शदीद सर्दी जो है वो हाथ और पाँव की जो उंगलियाँ हैं इसकी खून की नालियों तक की नालियों है, खून की नालियाँ जो हैं वो सकड़ाओ का शिकार होती हैं यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होती आप जब वापस आते हैं जब ये रिलैक्स करते हैं खून की नालियाँ रिलैक्स करती हैं डायलेट करती हैं तो क्या होता है कि जो खून का इसके अंदर जब दबाव बढ़ता है तो उस वक्त जो है खून की नालियों के अंदर जो मवाद है जो माया है जिसे हम प्लाज्मा बोलते हैं वो बाहर जो है वो निकलना शुरू होता है पानी जो है वो बाहर निकलना शुरू होता है वो अब खून की नालियों में नहीं रहता खून की नालियों के फैलने की वजह से बाकी जो टिश्यूज़ हैं उसके अंदर आना शुरू होता है वहाँ सबसे पहले आपको इसकी वजह से स्वेलिंग मिलती है जब स्वेलिंग होती है तो ये क्योंकि टाइट स्ट्रक्चर्स हैं इसमें जल्द जब बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं होती तो इस स्वेलिंग की वजह से आपको और मुझे ख़ारिश होना शुरू होती है और जब ख़ारिश होना शुरू होती है जब खुजली करते हैं जब इसे ज़ोर से खुजली करते हैं क्योंकि ये खारिश शदीद होती है वहाँ पर ज़ख्म हो जाता है अब आपको पता चल गया कि ये इसकी वजह क्या है आम तौर पे जो मैंने नेट पे देखा जो बताया जा रहा है कि जी खून की नालियाँ सुखड़ जाती हैं इसलिए होता है नहीं ऐसा नहीं है खून की नालियाँ सकड़ती हैं और जब रिलैक्स करती हैं डायलेट करती हैं उस वक्त जो है माया फ्लूड बाहर निकलता है और वो बाहर निकल के वहाँ पे स्वेलिंग काज करता है हाँ एक दो वजह और हो सकते हैं कि सकड़ाओ के दरमियान या अगर सकड़ाओ और खिंचाव नहीं हो रहा कोई आटो अम्यून डिजीज़ है वैसकुलटिस है खून की नालियों की बजाते खुद सोजिश किसी और वजह से हुई है तो वहाँ पर यह सर्दी के बगैर भी ये कैफियत हो सकती है लेकिन आम तौर पर वजह हमने बता दिया शदीद सर्दी और उसके बाद आप आके शदीद गर्मी जो है को जब आप एक्सपोज होते हैं तो उसके साथ ये प्रॉब्लम शुरू होती है मुझे मेरे दोस्त जी डॉक्टर कासिम कहने लगे कि सर इस पॉइंट पे जरूर हमारे बुजुर्गों को बताइए समझाइए मैंने कहा जी मैं हाजिर हूं करना क्या है सबसे बड़ी जो बेहतियाती हो रही है कि मैं बाहर शदीद सर्दी से आया मेरे हाथ और पाँव की उंगलियां सुने आते मैंने हीटर के आगे हाथ रखे आग के ऊपर हाथ रखे उन्होंने तापना शुरू कर दिया आपको बहुत अच्छा महसूस होगा लेकिन कुछ मिनटों के बाद कुछ देर के बाद वहां पे शदीद खारिश शुरू हो जाएगी अब आपको मैंने जो प्रोसीजर बताया जो मैकेनिज्म बताया अब आपको समझ आ रहा होगा उस वजह से हो रहा है कि आपने खून की नालियाँ सुखड़ी थी आपने एकदम उन्हें हॉट किया वो डायलेट हुई स्वेलिंग हो गई तो आपने इस चीज़ को रोकना है करना क्या है सबसे पहले तो यह है कि हाथ और पाँव की उंगलियों को इसके अंदर जो खून की नालियाँ जो शदीद सर्दी में सुखड़ती हैं उनको सुखड़ने से रुकी डॉक्टर साहब वो कैसे कोशिश कीजिए इन दिनों में अपने आप को खास तौर पे हाथ और पाँव की उंगलियों को सर्दी से बचाइए आपने कोशिश करना कि इसके ऊपर आप है जो है ग्लव्स जो है वो इस्तेमाल कर लें आप कोशिश करें कि आप अच्छी जराबें इस्तेमाल कर लें ऊनी जराबें इस्तेमाल कर लीजिए आप कोशिश कीजिए बंद शूज़ पहनिए लेकिन फिर आपको याद दिला दूँ टाइट शूज़ नहीं होने चाहिए टाइट ग्लव्स जो यूज नहीं होने चाहिए जो इसको इंजर करें क्योंकि जब टाइट होगा तो वहाँ पर इंजरी का प्रेशर का एलिमेंट आ सकता है जो इस इंजरी को दोबारा से बायस बनेगा सोजिश करने का अच्छा आपने बचाव कर लिया आप जब सर्दी से बाहर से वापस आते आपने फौरी तौर पे इसको हीटर के आगे नहीं रखना ख़वात इसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होती हैं बहुत ज़्यादा मुतासर होती है वजह क्या होती, होती है कि आप किचन में काम करें एकदम से सर्द और दूसरे फौरन आपने उसे गर्म पानी में हाथों को डाल दिया मैं एक सबसे पहले टिप बता देता हूँ आपने ठंडे शदीद ठंडे हाथ रहा उन्हें हॉट जो है टेम्परेचर में नहीं लेके जाना उन्हें पहले वार्म में लेके जाइए आहिस्ता आहिस्ता गर्म कीजिए उन्हें सेटल होने दीजिए एक्लाइमेटाइज होने दीजिए उसके साथ क्या होगा कि जो खून की नालियों की सोजिश जाए एकदम से सर्दी एकदम से गर्मी एकदम से विजोकल स्ट्रिक्शन एकदम से डालटेशन वो नहीं होगी तो क्या होगा कि मवाद बाहर नहीं जाना शुरू होगा स्वेलिंग नहीं होगी स्वेलिंग नहीं होगी तो बाकी का मैकेनिज्म जो है वहीं पर रुक जाएगा तो यहाँ तक आपको समझ आएगा नंबर एक सर्दी से बचाना है नंबर दो टाइट जो है चीज़ें नहीं पहननी टाइट आपने ग्लव्स नहीं पहने टाइट सॉक्स नहीं पहने टाइट शूज़ नहीं पहनने नंबर तीन आपने डायरेक्ट हीटर के ऊपर हाथ नहीं जाके सेकने पहले उन्हें हल्का सा वॉम होने दीजिए खुतिन के लिए क्या है कि किचन में काम करते हुए आपने एकदम से सर्द और एकदम से गर्म पानी उसमें नहीं जाना अब आइए कि खुदा न खासा किसी वजह से बीमारी है ऑटोमिक डिजीज़ है अगर ये हो जाए तो फिर क्या करना है प्रॉब्लम शुरू कहाँ से हुई थी वे तो डायल्टेन हुई फ्लूड बाहर निकला याद रखिएगा कोई चोट लग जाए कहीं सोजिश हो जाए जो डॉक्टर पता नहीं बता नहीं पाते मरीज समझ नहीं पाते मैं कहता हूं कि आप सबसे पहले मरीज़ को समझा दीजिए वजह समझा दीजिए इलाज आसान हो जाएगा अगर किसी जगह अडीमा हो रहा है सोजिश हो रही है वहां पे आप देख रहे हैं कि फूल रही हैं उंगलियाँ है। सबसे पहला आसान काम उस जगह को एलिवेट कर दीजिए उस हाथ को एलिवेट कर दीजिए अगर पाँव में है तो पाँव जो है अपने कूल्हे के जोड़ से ऊँचा आप देखिए ये कूल्हे का जोड़ा है तो पाँव जो है एक डेढ़ तक के ऊंचा कर दीजिए क्या होगा एलिवेशन से फ्लूड जाए ग्रेविटी से नीचे की तरफ आना शुरू होगा डॉक्टर साहब उसमें हम रस्सी डाल बिल्कुल हाथ में पाँव में रस्सी नहीं डालनी आसान नुस्खा बता देता हूँ चोट लगे एक्सीडेंट हो जाए चिलब्लेन हो हाथ में सोजिश आ रही है उसे अपोजिट शोल्डर जाए उसकी हड्डी पर ये देखिए दो उंगलियाँ जो है उस पर टका लीजिए एलिवेशन हो गई एलिवेट कीजिए सोजिश जो है वो तो हो चुकी अब इसमें पानी जमाने स्वेलिंग नहीं होगी स्वेलिंग नहीं होगी खारिश कम हो जाएगी आगे चलते हैं एलिवेशन बता दिया अगला प्रॉब्लम देखते हैं और अगला इलाज देखते हैं अगर सोजिश हो गई अब वहाँ पर खारिज होगी याद रखिएगा आपने खारिज नहीं करी जब आप जोर से से खारिज करेंगे वहां पे ज़ख्म बनेगा आप उसे आहिस्ता से कोई इमोलियट लगाइए ठीक आप वहां पे ऐसी ऐसा जो है मेडिसिन लगाइए जिसके साथ आप देखिए वहां खारिज का एलिमेंट कम हो जाए आप इसमें लोकल एप्लीकेशन के लोशन की कर सकते हैं याद रखिए डॉक्टर जहाँ जल्दी में एंटी हिस्टाम देखते हैं यहाँ एंटी हिस्टामिन का शायद उतना काम भी नहीं होगा और वहाँ पे ड्राउजीनेस होगी तो आपने क्या करना है लोकल एप्लीकेशन आप इसे बड़े धीरे से मसाज कर सकते हैं उसे ईज आउट कर सकते हैं उसे कोशिश करें कि फ्लूड जो है आपकी और मेरी मिल्किंग मूवमेंट से फ्लूड कम हो जाए एलिवेशन से भी कम होगा इससे भी कम होगा और ख़ारिश इससे कम होगी डॉक्टर साहब आपकी वीडियो सुनने से पहले तक वहाँ पर ज़ख्म भी बन चुका है तो ज़ख्म को क्योर कीजिए ना क्या करेंगे इस जख्म को नंबर एक टमपरेचर ठीक रखिए इस जख्म को ओपन रखिए नंबर एक नंबर दो याद रखिएगा जिंदगी का आगाज जो है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने कुरान में शर्जुमा पढ़ के देखिए वो पानी से कहते हैं ज़ख्म ठीक करना तो उसे वेट रखना होगा खुशक ना होने दीजिए उसके ऊपर कोई भी ऐसी क्रीम जिसके अंदर जो है फ्यूसिडिक एसिड पड़ा हुआ हो और जिसमें हाइड्रोकारजो साथ हो फ्यूसिडिन एच हम बोलते हैं वो लेके वो इसके ऊपर बहुत हल्का सा उसकी फिल्म बना दीजिए और इसे खुद से हील होने दीजिए अगर आपने जख्म गहरा नहीं किया हुआ सिर्फ एपिडमोलाइसिस हुई है सिर्फ ऊपर वाली सुपरफिशियल लेयर गई हुई है तो इसे चार पाँच छः दिन दीजिए आठ से दस दिन हो जाए तो ये आस्ता आस्ता खुद ही हील हो जाएगा आपने एलिवेट रखना है आपने खारिश नहीं होने देनी आपने इसके ऊपर इसे नंगा रख के इसके ऊपर कोई ड्रेसिंग नहीं करनी क्योंकि जितनी मतलब ड्रेसअप करेंगे जो नई एपिथीलियम जो नई आ रही होगी उसको डैमेज होगी इसे ओपन रख के इसे कोशिश कीजिए कि इसे कंजर्वेटिवली हील हो जाए अगर ये सारे मराहल जो है इसे ये आपको इब्तदाई तबी मदद के तौर पर बताया जा रहे हैं अगर फिर भी आराम नहीं आ रहा या तो आप यहाँ पर हमारे साथ इन बॉक्स में आके पूछ सकते हैं यू कैन अगर ये भी नहीं हो सकता तो आपने किसी मुस्तरद डॉक्टर जो है उसके साथ भी रबता कीजिए कोशिश कीजिए अगर कोई क्वेश्चन जो है अन आंसर्ड रह गया तो आप इसे नीचे जाके इन में पूछ लीजिए वाल तो